So first I'm going to take the introduction part of this paper, Economic Business and Commercial Laws. I hope sabhi old new syllabus ke hain. Tumne switch over kar liya. That is the name of the paper, Economic Business and Commercial Laws. Let us discuss the syllabus or the contents of this paper as per the syllabus prescribed by our institute, ICSI. See, as the name of the paper suggests that it has basically been divided into two parts. Economic laws and second is that is the business and commercial laws. One is economic laws, second is business and commercial laws. See, in this paper, the main focus is on this portion, that is the economic laws. That's why you will find that the number of chapters in this portion is less, but we have to go in depth. And the level of knowledge required is expert level knowledge. So, bahut detail mein, jaise aap company logo paper padte hain, bahut detail ke andar in module 1, similar to the that pattern. Kyunki yahan pe number of laws kam hai, but actually marks allocation zyada hai. तो अगर हम देखें इकोनॉमिक लॉस का मार्क्स एलोकेशन दैट इज 65 मार्क्स एंड बिजनेस कॉमर्शियल यू विल फाइंड द नंबर ऑफ टॉपिक्स नंबर ऑफ चैप्टर्स आर मोर नंबर ऑफ एक्ट्स आर मोर नंबर ऑफ लॉज हियर कवर्ड मोर बट हियर द मार्क्स एलोकेशन इज लेस 35 मार्क्स दैट्स इन द वेरी बिगिनिंग वन हैज टू अंडरस्टैंड दैट हियर वी नीड टू गो वेरी मच इन डिटेल इन द इकोनॉमिक लॉस पोर्शन एंड इसलिए इंस्टीट्यूट ने जो प्रिस्क्राइब किया अकॉर्डिंग टू द ICSI हियर द लेवल ऑफ नॉलेज रिक्वायर्ड एक्सपर्ट लेवल नॉलेज एक्सपर्ट लेवल नॉलेज एज फॉर अ बिजनेस एंड कॉमर्शियल लॉज कंसर्न हियर द लेवल ऑफ नॉलेज रिक्वायर्ड वर्किंग लेवल नॉलेज क्योंकि आप देखेंगे यहाँ पे नंबर ऑफ एक्ट्स ज्यादा है नंबर ऑफ टॉपिक ज्यादा है और मार्क्स एलोकेटेड आप देख रहे हैं ऑलमोस्ट हाफ है हाफ देन फर्स्ट पोर्शन इकोनॉमिक लॉस एंड हियर द लेवल नॉलेज वर्किंग में तो ओनली मेन मेन प्रोविजन जो सिलेबस में आपके बहुत ज्यादा डिटेल में हम नहीं जाएंगे जैसे मॉड्यूल 1 के अंदर देखें आप जैसे GIGL एक पेपर था आपका जुरिसप्रूडेंस इंटरप्रिटेशन जनरल लॉ सो मेनी टॉपिक्स इन वन पेपर तो वहां भी वर्किंग लेवल नॉलेज रिक्वायर्ड था बट एज फार एज द कंपनी लॉ सिमिलर टू दैट तो यहाँ एक ही पेपर के अंदर दो हिस्से हैं और वन पोर्शन हैज हायर वेटेज एंड वी रिक्वायर द वेरी इन डेप्थ अंडरस्टैंडिंग बट एज फॉर द अदर पार्टी कंसर्न बिजनेस एंड कॉमर्शियल लॉज हियर वी रिक्वायर ओनली वर्किंग लेवल नॉलेज दैट इज द पैटर्न नाउ इकोनॉमिक लॉज को भी इन्होंने क्या किया है एज फॉर योर एज पर द सिलेबस ऑफ ICSI इसको भी दो हिस्सों में डिवाइड किया इकोनॉमिक लॉज Part 1, Part 2, and Part 3 is pertaining to business and commercial laws. Actually, paper had been divided into three parts. Paper ka naam, economic laws and business and commercial laws hai. Jo Part 3, entire Part 3 deals with business and commercial law. Part 1 and Part 2 both deals with economic laws. So, इसलिए मैंने economic laws के अंदर दोनों part दिखाए हैं. Part 1. Part 1 also contains the economic laws. It's one, not one lot, so many laws are there which are pertaining to economy and they have been covered into one portion. But इसके दो हिस्से बना दिए उन्होंने. Again, Part 1, it has got the weightage of 40 marks. So, impliedly, Part 2 has got the weightage of 25 marks. That makes a total of 40 plus 25, 65, जो आपका economic loss हो गया.
And part three, because that entire part three, business and commercial law, again, the weightage is 35 marks. So that is the structure of the paper, part one, two, three. There are three parts of the paper. And both the first two parts, they are pertaining to economic laws, requiring the expert level knowledge. 40 marks for part one, 25 marks for part two. And part three, that is business and commercial laws, working level knowledge, not that detailed, and only 35 marks that is there. Now again, part one, part two, part three, let us discuss this. Mein kya cheeze hain, dekhiye. Part 1, which is the first portion pertaining to the economic laws. I have said part 1 and part 2, both are related to economic laws. Part 1 ka matlab broad heading is economic laws. Usko bhi further do part 1 by part 1 and part 2. Part 1 ka naam hai, foreign exchange management and non-banking financial company, NBFC. That is the name of part one of this paper. And what is the marks allocated? 40 marks. That is a part of economic laws. Maine pehle tha part one and part two together are economic laws. Foreign exchange management and NBFC. Again, major portion is foreign exchange management, thoda sa ek portion NBFC. NBFC ke bare mein aapne module 1 mein bhi SBEC chapter mein padha hai. Setting a business entity and closure ke andar aapne ek topic tha non-banking financial company, uske andar yahan bhi ek portion cover kiya gaya, but major portion is foreign exchange management. Foreign exchange is part 1 ke andar kya kya topics hai, let us try to briefly understand. First topic is Reserve Bank of India Act 1934, RBI Act 1934. Second topic is Foreign Exchange Management Act 1999. In short, we call FEMA. Foreign Exchange Management Act 1999. Foreign Exchange Management Act 1999. Number three, the topic which is there, that is the Foreign Contribution Regulation Act 2010. In short, we call it the FCRA. Foreign Contribution Regulation Act 2010. In short, we call it the FCRA. Here, you are seeing 2010 act, but before we had the act 1976, wo khatam hoke naya act aa gaya. Jaise Companies Act 2013 aap padh rahe, we had Companies Act 1950s earlier. Aise hi FEMA 1999, usse pehle se main detail mein jo topic padhaunga to bataunga. We had FERA 1973, Foreign Exchange Regulation Act 1973. Usse hi pehle, we had FERA 1947, Foreign Exchange Regulation Act 1947. These are replacement hai, ab, as ke din jo law chal raha, that is what we are going to discuss. Number four, we'll discuss about the foreign trade policy. Foreign trade policy, in short, we call the FTP. Foreign trade policy. In short, we call it the FTP.
this policy made once in 5 years. So right now the policy which is going is 2015 to 2020. 2015 se start hui thi, 2020 tak chalegi, 2020 mein fir nayi policy aayegi. Every 5 years, the government is making a new policy regarding the foreign trade, and that is a part of your syllabus. Right now, the policy which is going on, which is currently operating, is that is foreign trade policy 2015 to 2020. So, aap dekhna abhi kareeb 1.5 saal, and 1st April 2020, we'll have got a new policy. That will be 2020-2025, something like that. Next, we have special economic zone Act 2005, SEZ Act 2005, Special Economic Zone Act 2005, in short we call SEZ, Special Economic Zone. ये सारे बेसिकली आप कह सकते हैं फर्स्ट फाइव दिस टॉपिक्स आर पर्टेनिंग टू फॉरेन एक्सचेंज मैनेजमेंट एंड वन मोर चैप्टर वी हैव दैट इज द नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल कंपनीज. इन शॉर्ट वी कॉल इट द एनबीएफसी, नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल कंपनीज. That is one topic. Non-banking financial companies, NBFC. तो आप देख रहे हैं पार्ट वन जो 40 मार्क्स का है इसके अंदर यू हैव फर्स्ट फाइव चैप्टर्स आर पर्टेनिंग टू फॉरेन एक्सचेंज मैनेजमेंट एंड द लास्ट चैप्टर रिलेटिंग टू NBFC. तो मैंने पहले बताया था फोकस एरिया इज फॉरेन एक्सचेंज मैनेजमेंट पार्ट वन. जो ओवरऑल पेपर में इकोनॉमिक लॉ इज अ फोकस एरिया, तो उसमें इकोनॉमिक लॉ में जो पार्ट वन एंड वी हैव अनदर पार्ट टू, विल डिस्कस अबाउट द सेम. पार्ट वन में भी मेजर पोर्शन इज फॉरेन एक्सचेंज मैनेजमेंट एंड व्हाट चैप्टर इज पर्टेनिंग टू नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल कंपनीज. जहां तक एग्जाम की बात है, जो मुझे समझ आता है क्योंकि 40 मार्क्स का है, व्हाट आई फील, क्योंकि पहली बार एग्जाम आपके वैसे तो इस बार भी हुए हैं एंड मोस्टली मेरे हिसाब से पैटर्न क्वेश्चन नंबर वन एंड क्वेश्चन नंबर टू यहां मिलेंगे, टू के साथ मे बी चॉइस होगी 2A एंड बोथ द क्वेश्चन विल बी ऑफ 20 मार्क्स, दैट विल मेक द टोटल ऑफ 40. दिस इज व्हाट आई फील. क्वेश्चन नंबर वन, क्वेश्चन नंबर टू के साथ चॉइस हो सकती 2A. और इफेक्टिवली देखा जाए जो मुझे समझ आता है इसके अंदर 12 क्वेश्चन हो सकते हैं. 20 मार्क्स पांच पांच नंबर के हो सकते, चार क्वेश्चन होंगे यहाँ पे, यहां भी चार होंगे, बट दे विल बी टू क्वेश्चन, तो इफेक्टिवली 12 क्वेश्चन हो गए करने आपको. यहाँ चारों करने पड़ेंगे क्वेश्चन नंबर वन में, क्वेश्चन नंबर टू और 2A के साथ चॉइस होगी, इधर इंटायर सेट ऑफ 4 क्वेश्चन ऑफ क्वेश्चन नंबर 2 एंड मे बी 2A, समथिंग लाइक दैट. और बढ़ाना चाहे तो चार चार नंबर के पांच पांच क्वेश्चन भी कर सकते हैं, समथिंग लाइक दैट. लेट अस सी क्या पैटर्न है इसका, बट मेरे हिसाब से पैटर्न ये होना चाहिए, इसके अंदर एक चॉइस होगी आपकी क्वेश्चन नंबर 2 के साथ, मे बी दे विल 2A एंड मेजर क्वेश्चन विल बी फ्रॉम द व्हाट वी कॉल The foreign exchange management. अच्छा, इन सारे चैप्टर्स में भी अगर ध्यान हम जब पढ़ेंगे तो सबसे मेजर जो चैप्टर दिस वन फॉरेन एक्सचेंज मैनेजमेंट एक्ट 1999, क्योंकि बाकी सब टॉपिक छोटे छोटे टॉपिक्स हैं, दिस इज गोइंग टू टेक अ लॉट ऑफ टाइम. फॉरेन एक्सचेंज मैनेजमेंट एक्ट 1999, और इनफैक्ट आपकी स्टडी में फेमा पे मैंने जहाँ 6 लिखा है, आपके स्टडी में 11 टॉपिक दे रखे हैं, तो फेमा को इन्होंने डिवाइड किया हुआ कई सारे चैप्टर्स के अंदर. It's a very big law, ठीक है, and very one of the most complicated laws and technical है. इसको कई सारे chapters में develop, FEMA का एक portion एक chapter में, एक portion दूसरा chapter में, something like. तो मैंने एक ही act का नाम लिख दिया, Foreign Exchange Management Act, but आपकी study में 4-5 chapter बना रखे इसके ऊपर. तो overall आपकी study में देखें जैसे ये serial number 6 है, तो वहाँ 10-11 तक जाते हैं. तो basically लेकिन कई सारे chapter के साथ related act यही है आपके syllabus में. अच्छा, मैंने बताया सब फॉरेन एक्सचेंज में भी मेन टॉपिक कौन सा, फॉरेन एक्सचेंज मैनेजमेंट एक्ट, मैं सबके बारे में ब्रीफली बताऊंगा क्या चीज है. अच्छा, सबसे पहले आरबीआई एक्ट इसलिए एज फार दिस इज कंसर्न, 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 इन सब लॉज में रेगुलेटरी बॉडी आरबीआई, रेगुलेटरी बॉडी इज द आरबीआई
एंड आरबीआई इटसेल्फ इज गवर्न्ड बाय द आरबीआई एक्ट 1934. जैसे आप कंपनी लॉ में आपने पढ़ा होगा ना, देयर आर टू टाइप्स ऑफ इनकॉर्पोरेटेड, वन एस्टैब्लिश अंडर कंपनी लॉ दैट इज कॉल्ड कंपनीज, अनदर एस्टैब्लिश अंडर स्पेशल एक्ट ऑफ पार्लियामेंट स्पेशली पास बाय द पार्लियामेंट टू सेट अप दैट बॉडी. तो आरबीआई इज ऑल्सो एन एग्जाम्पल ऑफ द सेकंड केस, इट्स ऑल्सो इनकॉर्पोरेटेड पर्सन एस्टैब्लिश अंडर द आरबीआई एक्ट. तो आरबीआई की जितनी पावर्स हैं, फंक्शंस हैं, रिस्पॉन्सिबिलिटी सब कहां से डिराइव होती है? आरबीआई एक्ट 1934. तो आरबीआई बींग द रेगुलेटरी बॉडी पर्टेनिंग टू ऑल दीज लॉज, वी नीड टू ऑल्सो अंडरस्टैंड अबाउट द आरबीआई कंपोजिशन की, आरबीआई कंपोजिशन की गवर्निंग पावर्स क्या होती है, गवर्निंग बोर्ड में कौन कौन होते हैं. इसके लिए वी नीड टू गो थ्रू द प्रोविजंस ऑफ आरबीआई एक्ट 1934. बट वो एक टेक्निकल लॉ नहीं हो, कारण कि इसके अंदर डिटेल की आरबीआई का कंपोजिशन, गवर्निंग बॉडी का नाम क्या है, उसका कंपोजिशन कौन कौन लोग होते हैं, कैसे अपॉइंट होते हैं, उनकी क्वालिफिकेशंस क्या होनी चाहिए, उनके पावर्स क्या होती हैं, ड्यूटीज, समथिंग लाइक दैट. बट वी नीड टू नो दैट, क्योंकि उन सब चीजों का इम्पैक्ट इन सारे लॉज में आएगा. दैट इज द रीजन वाई आरबीआई एक्ट 90. जैसे कैपिटल मार्केट वाला जो पेपर आपका इन दिस सेम मॉड्यूल, कैपिटल मार्केट रेगुलेटर कौन है? सेबी. एंड सेबी इटसेल्फ इज गवर्न्ड बाय सेबी एक्ट 1992. तो आपके एक टॉपिक सिलेबस में सेबी एक्ट 1992 इन दैट पेपर, कैपिटल मार्केट पेपर. रीजन भी आप कैपिटल मार्केट में हमारे पढ़ रहे हैं, कैपिटल मार्केट में द रेगुलेटरी बॉडी इज द सेबी, सिक्योरिटी एक्सचेंज बोर्ड ऑफ इंडिया, एंड इटसेल्फ इज गवर्न्ड बाय लॉ कॉल्ड सेबी एक्ट 1992. दैट्स व्हाई वी नीड टू गो थ्रू द प्रोविजंस ऑफ सेबी एक्ट 9. सिमिलरली यहाँ पे तो इसमें मुझे कुछ खास बताना नहीं, ये आरबीआई के बारे में सब कुछ है. एंड आरबीआई इज एस्टैब्लिश अकॉर्डिंग टू द प्रोविजंस ऑफ आरबीआई एक्ट 1934. तो आरबीआई के जितनी भी पावर्स हैं, फंक्शंस हैं, कंपोजिशंस हैं, वो सारी बातें कहीं ना कहीं, अच्छा अभी बीच में हमने सुना होगा अभी आरबीआई गवर्नर रिजाइन कर दिया, सम अदर पर्सन है बी अपॉइंटेड, बीच में डीमोनेटाइजेशन हुआ था, ऑल दैट, वो सब कहीं ना कहीं आरबीआई एक्ट के प्रोविजन से गवर्न हो रहा है. अल्टीमेटली करेंसी से रिलेटेड आप जानते हैं, अगेन हु इज द रेगुलेटर बॉडी, बैंकिंग सेक्टर, करेंसी एंड ऑल दैट, कौन रेगुलेटर है? आरबीआई. अगेन आरबीआई, इनके अलावा और भी बहुत जगह रेगुलेटरी बॉडी है, बैंकिंग सेक्टर में रेगुलेटरी बॉडी कौन है? आरबीआई. बट यहाँ हम बैंकिंग सेक्टर के बारे में बात नहीं कर रहे. तो मैं ही करके सारे लॉज के हम ब्रीफली बताता हूँ. तो ये आप मैं बता दिया, नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल कंपनी में कुछ खास नहीं बताना. अच्छा एक इसके बारे में मॉड्यूल वन में भी कई जगह आपने पढ़ा है, नाम देखिए, नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल कंपनीज, आर दे इनटू बैंकिंग बिजनेस और इनटू फाइनेंसिंग? बैंकिंग में है, फाइनेंसिंग में है, या दोनों में? नाम से पता लग रहा है नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल कंपनी, दे आर नॉट इनटू बैंकिंग, दे आर ओनली इनटू फाइनेंसिंग. अच्छा बैंक होते हैं, दे आर इनटू बैंकिंग बिजनेस एज वेल एज फाइनेंसिंग. बैंकिंग बिजनेस का मतलब क्या होता है? लाइक ओपनिंग द बैंक अकाउंट्स, मूविंग द फंड्स फ्रॉम वन अकाउंट टू द अनदर, जैसे हम किसी को पेमेंट करते हैं चेक से, या इंटरनेट बैंकिंग से, क्या होता है, एक अकाउंट डेबिट हो दूसरा अकाउंट, ये सब बैंकिंग फंक्शन है. एफडी आपकी, सॉरी नॉट एफडी, द ओपनिंग द बैंक अकाउंट, मूविंग द फंड, समथिंग लाइक दैट, दीज आर ऑल द बैंकिंग फंक्शन. डीडी बनवाते हैं हम, ठीक है, डिमांड ड्राफ्ट बनवाते हैं, ये बैंकिंग फंक्शन है. लेकिन किसी को लोन देना, फाइनेंस प्रोवाइड करना, दैट इज फाइनेंसिंग फंक्शन. तो ये एनबीएफसी बैंकिंग फंक्शन में इन्वॉल्व नहीं, दे ऑल इन टू फाइनेंसिंग जस्ट लाइक द बैंक, ठीक है. बट बैंक्स आर बोथ इनटू बैंकिंग एज वेल एज फाइनेंसिंग. अच्छा बैंकिंग सेक्टर का रेगुलेटर कौन है? आरबीआई. और एनबीएफसी का रेगुलेटर भी आरबीआई है. मैंने बताया यहाँ जितने भी टॉपिक आपके सिलेबस में, इन सारे चीजों के जो पार्ट वन में है, इन सब का रेगुलेटरी बॉडी कौन है? आरबीआई. दैट्स व्हाई एंड आरबीआई के बारे में समझने के लिए वी नीड टू गो थ्रू द प्रोविजंस ऑफ आरबीआई एक्ट 1934 थ्रू व्हिच द आरबीआई हैज बीन एस्टैब्लिश्ड. दैट्स व्हाई आपके सिलेबस में सबसे पहला टॉपिक कौन सा रखा? आरबीआई एक्ट 1934. आई होप दिस इज क्लियर टू एवरीवन. नाउ मतलब इस पार्ट वन को समझते हैं, जब स्टार्ट करें तो डेफिनेटली स्टार्ट विद आरबीआई एक्ट 1934. तो अकॉर्डिंगली विल, जैसे हम कैपिटल मार्केट में हम स्टार्टिंग में सेबी एक्ट की जरूर बात करेंगे. नाउ वन बाय वन थोड़ा सा मैं इन चारों लॉज के बारे में बात करूं. फेमा, एफसीआरए, फॉरेन ट्रेड पॉलिसी, स्पेशल इकोनॉमिक जोन, ब्रीफली देखिए. से अबाउट फेमा, मैं इस लॉ का नेचर बताता हूं क्या है. इफ यू डू एनी ट्रांजेक्शन, एनी काइंड ऑफ ट्रांजेक्शन, इफ दैट ट्रांजेक्शन इन्वॉल्व्स एनी इंटरनेशनल एंगल, इंटरनेशनल एस्पेक्ट उसमें इन्वॉल्व है. अच्छा इंटरनेशनल कब बोलते हैं हम?
when the transaction is happening between the two persons, one is from India, another is from the other country. That's how it becomes an international transaction. Then in that transaction, whatever the law which regulates the transaction, that law will apply. But jo bhi transaction pe law lag raha hai, wo to chalega. Additionally, because international angle add ho gaya, additionally uske upar kaun sa law lagega? Foreign Exchange Management Act 1999. Matlab that's the nature of this law. Kabhi bhi koi bhi transaction mein international angle aa gaya, to wahan pe jis bhi law se wo aapko transaction regulator ka wo law lagega, wo that will continue to apply. In addition to that, what will apply? Foreign Exchange Management Act, that is the nature of this law. कई बार देखा गया है लोग पूरा का पूरा लॉ पढ़ जाते हैं, दे डोंट इवन नो व्हाट इज द नेचर, ये लॉ की एप्लीकेबिलिटी कहां पे है. एक बार एक इंटरव्यू में एक बच्चे से पूछ लिया, टेल मी समथिंग अबाउट फेमा, अबाउट द नेचर ऑफ द लॉ कॉल्ड फेमा. अच्छा बच्चों, कंटेंट्स याद होते हैं, ये डेफिनेशन याद कर ली, ये तीन नंबर का आता है, ये पांच नंबर का आता है, बट उनको सब्जेक्ट की अंडरस्टैंडिंग नहीं होती. एक्चुअली हम जो सब्जेक्ट पढ़े उसका प्रैक्टिकल क्या यूज है. अब एक चीज बताइए, आज के दिन कॉर्पोरेट सेक्टर के अंदर, क्योंकि अल्टीमेटली यू आर गोइंग टू वर्क इन द कॉर्पोरेट सेक्टर, या तो आप जॉब करेंगे या जब फ्रीलांसर प्रैक्टिस करेंगे, तो अल्टीमेटली क्लाइंट्स भी कौन होते हैं, कंपनीज होते हैं, कंपनी से कहते हैं. कॉर्पोरेट सेक्टर में क्या इंटरनेशनल ट्रांजैक्शंस कम हुई है या बढ़ रही है? डे बाय डे बढ़ती जा रही है, बिकॉज ऑफ ग्लोबलाइजेशन एंड इंटरनेशनलाइजेशन, बड़े बड़े बढ़ती जा रही है. अच्छा, ऐसे सिनेरियो में क्या उन सब ट्रांजेक्शन पे इस लॉ की एप्लीकेबिलिटी बढ़ती जा रही है? अच्छा, जब इस लॉ का यूज बढ़ता जा रहा है, तो क्या इस लॉ को समझने वाले प्रोफेशनल की डिमांड है? That is the reason why आपके सिलेबस में मैंने बताया बहुत फोकस है इसके ऊपर. मतलब पार्ट वन 40 मार्क्स का है, तो मान के चलिए आपको 25 नंबर का क्वेश्चन नॉर्मली इस टॉपिक से आएंगे. खाली दिस वन टॉपिक फॉर एक्सचेंज मैनेजमेंट एक्ट, दिस गोइंग टू बी वेरी मेजर पार्ट. मैंने आपके इंस्टीट्यूट में 10-11 चैप्टर बना रखे हैं पार्ट वन के अंदर, उसमें 10 साल में 4-5 चैप्टर सब इसी से रिलेटेड, तो बहुत मेजर एरिया है. मैं एक एग्जाम्पल देता हूँ, एक इंडियन कंपनी डिविडेंड पे करती है. अगर डिविडेंड पे कर रही है, ऑब्वियसली दैट ट्रांजैक्शन विल गवर्न बाय द प्रोविजन कंपनी एक्ट 2013. अच्छा, ऐसा हो सकता है कि इंडियन कंपनी कुछ शोल्डर बाहर क्यों, दे आर रेजिडेंट नॉट इन इंडिया, दे आर रेजिडेंट आउटसाइड इंडिया, फॉरनर्स हैं, समथिंग लाइक दैट. तो पैसा जो मूव करेगा फ्रॉम इंडिया, फ्रॉम द इंडियन कंपनी बैंक अकाउंट टू द फॉरन, केस में इंटरनेशनल एंगल आ गया, केस में कंपनी एक्ट लगेगा. मैंने बार बार कहा जो लॉ लगता है वो लॉ तो लगता रहेगा, सात एडिश, ये बात एक मैक्सिमम बच्चों में मारी है, वो लग रहा तो ये नहीं लगे, ये एक पता नहीं क्या मैक्सिमम बच्चों में देखा है, वो इस बात को समझते रहे. एडिशनली मैं बोला हूं, ये लॉ किसी को रिप्लेस नहीं करता है, ये उसकी जगह ये लगे, ये नहीं, ये ऐड हो रहा है. इसका जो लग रहा हो तो लगेगा, साथ में एक्स्ट्रा लगेगा इसका, तो उसका कंपनी एक्ट भी लगेगा, साथ में क्या लगेगा, फेमा भी लगेगा, बिकॉज अल्टीमेटली डिविडेंड पेमेंट बाय कंपनी, कंपनी एक्ट लगेगा लगेगा. आप किसी को भी पे कीजिए, चाहे एक इंडियन शोल्डर को पे कीजिए, फॉरेन शोल्डर को, इंडियन कंपनी जैक तो लगे लगेगा, बट अगर आप फॉरेन शोल्डर को पे कर रहे हैं बिकॉज इसमें इंटरनेशनल एंगल आ गया, तो साथ में क्या लगेगा, फेमा, कंपनी जैक प्लस फेमा. तो आप एक इंडियन कंपनी इंडिया में कोई एक्सपेंशन कर दी, कोई नया प्लांट लगा रही है, या अपनी कोई सब्सिडरी बना रही है विद इन इंडिया, तो ओनली द इंडियन कंपनी लॉ इज एप्लीकेबल. लेकिन आप इंडिया के बाहर करेंगे तो क्या होगा, कंपनी जैक तो लगेगा लगेगा, साथ में क्या लगेगा, फेमा, इंटरनेशनल एंगल आ गया. बाहर वाले इंडिया में जब इन्वेस्टमेंट करते हैं, अगेन इंटरनेशनल एंगल आ गया, क्या होगा, वट एवर उनके कंट्री के जो लॉज लगते हैं वो तो लगे, साथ में क्या लगेगा, फेमा. इवन दैट इज द नेचर. हम इंडिया में टूर्स एंड ट्रेवल के लिए एक प्लेस से दूसरे प्लेस जाते हैं विद इन कंट्री, तो वहां पे टूरिज्म लॉज लगते हैं. लेकिन जब आप बाहर जाते हैं तो टूरिज्म लॉज के साथ साथ क्या लगेगा, फेमा. जब वेन वी आर गोइंग अब्रॉड फॉर टूर्स एंड ट्रेवल, इवन घूमने फिरने जाते हैं उस पर भी फेमा लगता है. इफ यू आर गोइंग आउटसाइड इंडिया फॉर टूर्स एंड ट्रेवल, इवन फॉर लीजर, even that is attracting the provision, because ultimately international angle aage, you are going abroad and Indian is going abroad, usme bhi fame lagta hai. Acha, hum normally within India jab koi place ko hum visit karte hain for tours and travels, according to our financial capability hum kitna bhi paisa kharch kar sakte hain, jitni aapki financial capability uske hisab se, is there any law to control that? No. Lekin agar aap international bahar ghumne ja rahe hain, to aap acha wahan pe will you spending the money in Indian rupee or foreign exchange? फॉरेन करेंसी उस कंट्री करेंसी आपको चाहिए जिस कंट्री में, दैट इज पार्ट ऑफ फॉरेन एक्सचेंज. तो उस केस में ऐसा नहीं कि आप व्हाट इज द मनी और डिमांडिंग विल गेट इट, नो, उसके लॉज हैं, बिकॉज अल्टीमेटली इट ऑल्सो अट्रैक्टिंग द प्रोविजन ऑफ फेमा, कि इतना ही आपको फॉरेन एक्सचेंज मिलेगा फॉर द पर्पज ऑफ टूरिज्म ट्रेवल. इससे आप चाहे बोले मेरी फाइनेंशियल कैपेबिलिटी ये है वो है, कुछ भी हो, एक लिमिट तक ही मिलता है, उसके बियॉन्ड तो फिर आपको आरबी अप्रूवल चाहिए. उसके बियॉन्ड अगर चाहिए, आरबी वॉन्ट्स टू नो कि आप क्यों इतना पैसा डिमांड करें, इतना फॉरेन एक्सचेंज, नॉर्मली इतने फॉरेन एक्सचेंज की जरूरत पड़ती नहीं है फॉर द पर्पज टू ट्रैवल. अगेन बिकॉज ये सब चीज क्यों हो रही है, बिकॉज फेमा इज अट्रैक्टिंग एंड इट
regulate such kind of transaction. Actually, foreign exchange जो होता है, foreign exchange includes foreign currency. Foreign currency एक part है, foreign exchange wider term है. And that includes the, इस सब detail में मैं जब frame पढ़ाऊँ, definition वगैरह पढ़ेंगे तो आपको पता लग जाएगा. क्या foreign exchange भी एक national asset है? अच्छा, कंट्री की इकोनॉमी को मेजर करने के क्या क्या पैरामीटर्स होते हैं? एक पैरामीटर होता है पर कैपिटा इनकम. अगर कंट्री की पर कैपिटा इनकम बढ़ेगा तो कंट्री की इकोनॉमी इज ग्रोइंग. जीडीपी, जीएनपी सुना होगा आपने, बैलेंस ऑफ पेमेंट बीओपी लेवल क्या है एंड ऑल दैट, बहुत सारे बैलेंस ऑफ ट्रेड, बहुत सारे पढ़ाओ इकोनॉमिक्स में, बहुत सारे कंसेप्ट होते हैं जिससे हम कंट्री इकोनॉमी को मेजर करते हैं, कंट्री इकोनॉमी किस डायरेक्शन में जा रही है. अच्छा, वन ऑफ द मेजर्स सुना होगा आपने, फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व्स, फॉरेक्स रिजर्व बोलते हैं, फॉरेन एक्सचेंज, एफ आर फॉरेन ई एक्स एक्सचेंज, फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व. हिसाब हमारे कंट्री में आप फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व कितना है, मतलब हमारे कंट्री के पास और दूसरे कंट्री की करेंसी कितनी है. अच्छा, ऐसे अनाप शनाप विदाउट एनी लिमिट अगर फॉरेन एक्सचेंज देने लग जाए, क्या हमारे कंट्री का फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व बहुत ड्रेस्टिकली कम हो जाएगा? क्या उससे क्या रिफ्लेक्ट होगा वर्ल्ड में, इंडियन इकोनॉमी इज गोइंग डाउन? दैट्स व्हाई देयर लॉट ऑफ नॉन्स फॉर दैट. ऐसे नहीं कि फॉरेन एक्सचेंज ऐसे दे दिया जाता है, ऐसे देयर लॉट ऑफ नॉन्स, क्योंकि जो आपको दे दिया आपने दूसरे कंट्री में उसे खर्च कर दिया, तो अल्टीमेटली देखा जाए इंडियन इंडिया का फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व उसने अमाउंट ऑफ फॉरेन एक्सचेंज से कम हो गया ना. वी नीड टू कंट्रोल दैट. ऐसा नहीं कि फ्रीली हम अलाउ कर दे जितना चाहे, उसके भी रीजन है कि भाई ऐसा क्यों है. तो बंदा बोले साहब मेरी फाइनेंशियल कैपेबिलिटी तो बहुत है, मेरे तो $1,00,000 $500,000 चाहिए फॉर द पर्पज टू से ट्रेवल. यू नॉट गेट इट, यू नॉट गेट इट. रीजन बीइंग इट्स अ नेशनल प्रॉपर्टी, इट्स अ नेशनल प्रॉपर्टी. और ऐसे देने लग जाए फॉरेन एक्सचेंज तो कंट्री की कहीं ना कहीं फॉरेक्स रिजर्व बहुत बुरी तरह गिर जाएगा. एंड दैट विल रिफ्लेक्ट दैट इंडियन इकोनॉमी इज इन बैड शेप. तो वो चीज कभी भी अलाउड नहीं गया. एक छोटा सा एग्जाम्पल देता हूँ. अच्छा, बार बार ये बात होती है कंजर्व वाटर, कंजर्व इलेक्ट्रिसिटी बोलते हैं. अच्छा, क्यों बोलते हैं कंजर्व वाटर? पानी की कमी है. क्यों बोलते हैं पावर की कमी, कंजर्व? वेस्टेज मत कीजिए. आप जिस घर में, जिस रूम में, जिस कोई नहीं बैठा है, बोलते लाइटें बंद कर दीजिए, पंखा बंद कर, एसी बंद कर. अच्छा, कोई बंदा बोलते साहब मेरे पास इतना पैसा है 24 घंटे एसी चलते रहे मेरे घर के सारे, मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता, जितना बिल आएगा मैं पे करूंगा. स्टिल वी से नो, यू शुड नॉट डू दैट. व्हाई? बिकॉज देयर इज अ स्कर्सिटी ऑफ पावर. वेस्टेज क्यों कर रहे हैं? इवन इफ यू इवन अफोर्ड इट, वो एक अलग बात है. सिमिलरली आप बोले साहब मेरे पास इतना, मैं तो साहब $500,000 चाहिए घूमने फिरने के लिए. यू नॉट गेट इट बिकॉज अल्टीमेटली इट्स अ नेशनल प्रॉपर्टी, इट्स अ नेशनल प्रॉपर्टी. फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व ऐसे देने लग जाए तो कहीं ना कहीं कंट्री की इकॉनमी पे बहुत बैड इम्पैक्ट आ जाएगा. इसलिए उसके कंट्रोल्स एंड नॉर्म्स है. सेम कंसर्न वहां भी हम बोलते हैं कि साहब अफोर्डेबिलिटी एक अलग आस्पेक्ट है, बट वेस्टेज करना डजंट मेक सेंस. जितनी जरूरत आप यूज कीजिए, बट डोंट वेस्ट द थिंग्स. एनीवे, सो दैट इज द नेचर ऑफ दिस लॉ ऑफ फॉरेन एक्सचेंज मैनेजमेंट एक्ट 1999. मैंने एक ब्रॉड एक बात बता दी. ये सब कोई भी आप कोई भी केस उठा के लिख लीजिए जहां पे इंटरनेशनल आस्पेक्ट अगर आ जाएगा तो व्हाट विल हैपन इन दैट केस. अच्छा, हम इंडिया में हैं, इंडिया में स्टॉक मार्केट में, शेयर्स में, डिवेंचर्स में, स्टॉक एक्सचेंज के थ्रू ट्रेडिंग करते हैं ऑल दैट, या कंपनीज के पब्लिक इशू आते हैं उसमें अप्लाई करते हैं, सिर्फ इंडियन लॉज लगते हैं. पता है इंडियन लॉज में कंपनीज एक्ट एंड कैपिटल मार्केट लॉ लगते हैं. लेकिन अगर बाहर वाले किसी इंडियन पब्लिक इशू में अप्लाई कर देखे ना अप्लाई तक, इन दैट केस क्या लगेगा? कंपनीज एक्ट, कैपिटल मार्केट लॉज प्लस क्या लगेगा? फेमा लगेगा. हमें एक इंडियन कंपनी इंडिया में पब्लिक इशू ला रही है, ओनली कंपनीज एक्ट, कैपिटल मार्केट लॉज. एक इंडियन कंपनी जो इंडिया से बाहर पब्लिक इशू, जीडीआर बोलते हैं, ग्लोबल डिपॉजिट सीट, वो आपको कैपिटल मार्केट में आएगा, ठीक है, जीडीआर. दैट इज उसमें एग्जिस्टिंग लॉ जो लग रहे हैं साथ में क्या लगेगा? क्योंकि इंटरनेशनल एंगल आ गया, इंडियन कंपनी बाहर पब्लिक इशू ला रही है. तो व्हाट विल हैपन, द लॉ विच एडिशनली विल अप्लाई, दैट इज द फॉरेन एक्सचेंज मैनेजमेंट एक्ट 1999. दैट्स द नेचर ऑफ दिस लॉ कॉल्ड फेम. तो मैंने ब्रीफली आपको शॉर्ट में बता दिया क्या चाहिए. और मेजर थ्रस्ट एरिया इन पार्ट वन विच ऑफ 40 मार्क्स इज दिस टॉपिक. बहुत सारे आपने थोड़ा सा मॉड्यूल वन में भी पढ़ा है, एफडीआई पढ़ा था, फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट. जब बाहर से डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट इंडिया में आ रही है, एक पढ़ा हुआ डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट आउटसाइड इंडिया, क्या सब चीजें भी फेमस है, गवर्न होती है. तो वहां तो खाली ब्रीफ में था, मैंने आपको बोला भी, जब मैंने जो बच्चे में से पढ़ चुके हैं याद हो, मैंने बोला ऑनली ब्रीफ, डिटेल में आपको यहाँ पे, इनफैक्ट मेरे हिसाब से वहां कवर ही नहीं करते, यहाँ पे जब डिटेल में है, बट वहां थोड़ा सा उन्होंने एसबीसी में डाल रखा था, याद है, सेटिंग अ बिजनेस एंटिटी में एक चैप्टर था उसके अंदर ऐसी चीज डाल रखी थी. बट एक्चुअली सब फेमा से गवर्न होता है, वहां भी मैंने कहीं ना कहीं फेमा का रेफरेंस दिया होगा, फॉरेन एक्सचेंज मैनेजमेंट एक्ट. एनीवे, दूसरा जो टॉपिक है इसके अंदर, दैट इज अ फॉरेन कंट्रीब्यूशन रेगुलेशन एक्ट 2010.
In short, we call it the FCRA. Foreign Contribution Regulation Act 2010. See, foreign contribution, ये है क्या concept? मैं briefly बता देता हूं. मान लो एक foreign source है. फॉरेन सोर्स के अंदर बाहर की सब चीजें कवर हो जाती है. बाहर के सिटीजन्स, फॉरेन गवर्नमेंट, फॉरेन कंपनीज, फॉरेन ट्रेड एसोसिएशन, फॉरेन एनीथिंग एसोसिएशन ऑफ पर्सन, फॉरेन सोसाइटी, बाहर की कुछ भी है वो सब हमारे लिए क्या फॉरेन सोर्स. बाकी डिटेल में हम डेफिनेशन पढ़ेंगे चैप्टर के अंदर. ये किसी इंडियन को अगर करेंसी दे रहे हैं पैसा, या कोई आर्टिकल दे रहे हैं सामान, या कोई सिक्योरिटी लाइक शेयर, डिबेंचर, बॉन्ड, समथिंग लाइक दैट, देन दिस इज कॉल्ड द फॉरेन कंट्रीब्यूशन. मतलब फॉरेन कंट्रीब्यूशन मीन डोनेशन, डिलीवरी और ट्रांसफर मेड बाय अ फॉरेन सोर्स. किसी का डोनेशन, डिलीवरी, ट्रांसफर, करेंसी का, आर्टिकल का, या सिक्योरिटी, किसको, टू सम इंडियन, then it is called foreign contribution. कह सकते this Indian is receiving the foreign contribution. Clear? अच्छा ये law नाम देखे foreign contribution regulation act. ये इस तरह के transaction को regulate करता है. अच्छा इस केस में who is receiving the foreign contribution? Indian receiving the foreign contribution. अच्छा ये regulate हर केस में निकलता है. It regulates the acceptance of foreign contribution. Who is accepting? Indian in certain cases. It regulates the acceptance of foreign contribution by Indians in certain cases. Certain cases क्या है देखिए. मान लीजिए जो इंडियन है, he is holding some influential position in the Indian society. He is holding some influential position in the Indian society. मान लीजिए इंडियन सोसाइटी में इसकी कोई influential position है, holding a very influential, he is a politician. मेंबर ऑफ पार्लियामेंट, जैसे एमपी है, मिनिस्टर है, समथिंग लाइक दैट, या आप कोई कोर्ट के जज हैं, आप मीडिया पर्सन है, मे बी प्रिंट मीडिया, इलेक्ट्रॉनिक, दे आर ऑल इन्फ्लुएंशियल पीपल. अच्छा आपको नहीं लगता देयर इज अ पॉसिबिलिटी कि को फॉरेन सोर्स ऐसे लोग को जो इन्फ्लुएंशियल पोजिशन में है उनको इस तरह की चीज देके कुछ ऐसी चीजें कराएं जो इंडिया के पॉइंट ऑफ व्यू, हमारे कंट्री के पॉइंट ऑफ व्यू अगेंस्ट है एंड इट इज बेनिफिशियल फॉर द फॉरेन सोर्स. किसी पॉलिटिशियन, अच्छा इट्स लाइक अ ब्राइब कि हम उनको पैसा दे रहे हैं या कोई सामान दे रहे हैं या कोई सिक्योरिटी, आप बदले में इंडियन गवर्नमेंट की बहुत सारी सीक्रेट इन्फॉर्मेशन को लीक कर दीजिए, या डिफेंस फोर्सेस की बहुत सारी प्लानिंग को आप लीक कर, समथिंग लाइक दैट. डोंट यू थिंक देयर इज अ पॉसिबिलिटी ऑफ सच काइंड ऑफ थिंग्स. तो उसको कंट्रोल करने के लिए ये लॉ बनाया गया, फॉरेन कंट्रीब्यूशन रेगुलेशन एक्ट 2010. और यहां पर क्या किया गया, जितने भी इन्फ्लुएंशियल लोग हैं इन द इंडियन सोसाइटी उनके पर कंप्लीट बैन लगा दिया, प्रोहिबिशन लगा दिया, दे कांट एक्सेप्ट द फॉरेन कंट्रीब्यूशन. अच्छा क्योंकि अगर आप अलाउ करेंगे तो व्हाट विल हैपन, देयर इज अ पॉसिबिलिटी, आई एम नॉट सेइंग सब लोग ऐसा ही करेंगे, बट देयर इज अ पॉसिबिलिटी. बोलते ना प्रिवेंशन इज बेटर देन क्योंकि जब नजर आ रहा है कि ऐसी पॉसिबिलिटी है तो क्यों नहीं उसको रोका जाए. तो इन्होंने क्या किया, आइडेंटिफाई कर रखा है लॉ के अंदर सब सेक्शंस में दे रखा है कि साहब दीज आर द पर्संस एंड होल्ड, जो मेंबर ऑफ पार्लियामेंट है, मिनिस्टर्स हैं, या जजेस हैं, या मीडिया के लोग हैं, समथिंग लाइक दैट, दीज पीपल कैन नॉट एक्सेप्ट द फॉरेन कंट्रीब्यूशन. अच्छा बाय प्रोहिबिटिंग देम टू एक्सेप्ट द फॉरेन कंट्रीब्यूशन अल्टीमेटली व्हाट वी आर ट्राइंग टू प्रोटेक्ट अवर नेशनल इंटरेस्ट. नहीं तो देश के अगेंस्ट काम होना शुरू हो जाएगा. ये लोग क्या करेंगे, बाहर से बहुत जगह से इनको ऑफर्स आएंगे कि आप हमसे इतना पैसा ले लीजिए, ये कर लीजिए, वो कर लीजिए, और बदले में अपने कंट्री को नुकसान. डोंट यू थिंक दैट इज अगेंस्ट द नेशनल इंटरेस्ट. दैट्स व्हाई टू प्रोटेक्ट द नेशनल इंटरेस्ट वी हैव लॉ लाइक दिस कॉल्ड फॉरेन कंट्रीब्यूशन रेगुलेशन एक्ट 2010. ठीक है, ये बड़ा इंटरेस्टिंग लॉ है. अच्छा पॉलिटिकल पार्टीज के ऊपर भी प्रोहिबिशन है. पॉलिटिकल पार्टी आर नो डाउन वेरी, अच्छा पॉलिटिकल पार्टी इज लाइक एन एंटिटी, कांग्रेस इज एन एंटिटी, ये सुनो, आम आदमी पार्टी एंटिटी, बीजेपी एंटिटी, तो ये इनके ऊपर भी प्रोहिबिशन है कि पॉलिटिकल पार्टी कांट एक्सेप्ट द फॉरेन कंट्रीब्यूशन. बीच में एक बार इशू बना था आम आदमी पार्टी पे कि इन्होंने एफसीआरए के वायलेशन में फॉरेन कंट्रीब्यूशन लिया है, मतलब डोनेशन वगैरह बाहर से कुछ पैसा आया था एंड दैट्स अ वायलेशन, बट उसमें टेक्निकली एफसीआरए का प्रोविजन कवर नहीं हो रहा था, दैट्स व्हाई बच्चे. अब मैं अभी आप नहीं समझ पाएंगे लेकिन बात ब्रीफली, जैसे इससे पहले 1976 का एक्ट था, बहुत पहले
बाहर की किसी कंपनी ने, अच्छा बाहर की कंपनी फॉरेन सोर्स है, उन्होंने कांग्रेस और बीजेपी दोनों पार्टी को डोनेशन दिया था। अच्छा पॉलिटिकल पार्टी को डोनेशन ही पैसा आ रहा है, क्या फॉरेन कंट्रीब्यूशन क्या लेना अलाउड है? नो, दोनों दे रखा। अच्छा इंटरेस्टिंग चीज देखिए, वो उस समय 1976 का एक्ट चलता था, पहले ना फॉरेन कंट्री रेगुलेशन 1976, वो खत्म हो गया, 2010 में नया एक्ट आ गया। अच्छा इशू देखिए, दोनों ने उस लॉ का वायलेशन कर रखा, तो किसी ने क्या किया कि ये केस फाइल कर दिया कोर्ट में कि साहब इनके अगेंस्ट एक्शन होना चाहिए, नॉट दैट। अभी सेंटर में जो बीजेपी की सरकार है, इन्होंने क्या किया, कमाल देखिए आप। अच्छा वो जो केस फाइल होता है अकॉर्डिंग टू प्रोविजन ऑफ दिस न्यू लॉ, द ओल्ड लॉ, ओल्ड लॉ बिकॉज जिस समय उन्होंने लिया था दैट ओल्ड लॉ वॉज गोइंग ऑन, उस समय के बाद पुराना केस, मतलब केस अभी भी चल रहा है लेकिन एक्चुअली बहुत पुरानी बात है। अच्छा जब ये केस अब फाइल हुआ है, लेकिन एक्चुअली द ट्रांजेक्शन वॉज एट द पॉइंट ऑफ टाइम वेन दिस लॉ वॉज ऑपरेटिंग, बट केस अब फाइल हुआ है। अब एक सवाल उठता है कि इन्होंने क्या किया, इस लॉ को अमेंड किया बीजेपी गवर्नमेंट ने, और उसमें उस तरह के ट्रांजेक्शन जिसके अंदर फंस रहे थे उस ट्रांजेक्शन को चेंज, मतलब उस लॉ को चेंज कर दिया रेट्रोस्पेक्टिव इफेक्ट से कि साहब अकॉर्डिंग टू दैट लॉ वो ट्रांजेक्शन इनवैलिड नहीं है, वो अलाउड है। अच्छा अब आप लॉ को अमेंड कर रहे हैं, कब? तो अब कर रहे हैं, अभी दो बीजेपी सरकार 2014 में आई, आप जानते हैं। अच्छा अब आप अमेंडमेंट कर रहे हैं, क्या जिस समय अमेंडमेंट करिए लॉ इफेक्टिव है? ये तो खत्म हो चुका, तो सोचे जो लॉ ऑलरेडी डेड हो चुका है उसको बैक डेट से अमेंड कर रहे हैं। इसको भी बहुत सवाल उठे मैं मीडिया में कि साहब ये क्या कर रहे हैं, ठीक है, हाउ कैन द सम लॉ व्हिच हैज ऑलरेडी बीन डिक्लेयर्ड, ये तो खत्म हो चुका है इसकी जगह ना, अब उसको आप अमेंड कर रहे हैं बैक डेट से जस्ट अपने आप को बचाने के लिए। अच्छा एक चीज बताइए, बीजेपी तो ये कर रही है, गलत कर रही है, कांग्रेस उसको अपोज कर सकती है, वो कैसे करे? उसने भी सेम कंपनी से ले रखा है। तो कई चीजें ना देखोगे, मैं क्लास में ऐसे बोलता रहा हर सब्जेक्ट में, मोर यू नो द लॉज मोर यू कैन अंडरस्टैंड व्हाट इज हैपनिंग इन सोसाइटी, समाज में हर चीज नहीं, मैक्सिमम लोग क्या था वो न्यूज़पेपर भी ठीक से पढ़ने के लिए समझने के लिए आपको बहुत सारा मैं अच्छा न्यूज में क्या होता है, बहुत सारी पॉलिटिकल न्यूज होती है, पॉलिटिकल न्यूज के अंदर बहुत सारे लीगल एंगल्स होते हैं, कोई चीज क्रिटिसाइज किया जा रहा है तो उसके अंदर लीगल एंगल है कि लॉ के अकॉर्डिंगली ये चीज गलत है और ये पार्टी या ये पॉलिटिशियन ऐसा कर रहा है, बट क्वेश्चन है इफ आई एम नॉट अवेयर अबाउट द लॉज आई कैन नॉट रियली एनालाइज कि कहां गलत और क्या सही है, तो पता ही चलेगा, मैं न्यूज को अप्रिशिएट ही नहीं कर सकते। इसलिए मैं हमेशा बोलता हूँ कि साहब इवन न्यूज़पेपर पढ़ने के लिए भी आपको बहुत अच्छी लीगल अंडरस्टैंडिंग, अगर अच्छे से पढ़ना ढंग से एक ही चीज को समझना है। इकोनॉमिक टाइम्स पढ़ते हैं आपको, जब तक बिजनेस वर्ल्ड की बिजनेस लॉज की वो कैप कॉर्पोरेट सेक्टर है उनके बारे में जो लॉज है नॉर्म्स है, अगर नहीं क्लैरिटी आप पढ़ नहीं सकते, समझ नहीं, आदि मैक्सिमम चीज समझ नहीं आएगी। एनीवे सो दैट इज द ब्रीफली द नेचर ऑफ दिस लॉ, तो ये रेगुलेट करता है और बहुत सारे केसेस में जो हाई अप इन्फ्लुएंशियल लोग हैं उनके ऊपर टोटल बैन लगा रखा है, वो उसमें इन्फ्लुएंशियल पर्सन में पोजिशन में जो है उसमें इंडिविजुअल्स भी है और नॉन लाइक माई पॉलिटिकल पार्टी, तो पॉलिटिकल पार्टी इज नॉट इंडिविजुअल इट्स अ एंटिटी, तो बहुत सारी और बॉडीज को जो मिसयूज कर सकते हैं अपनी पोजीशन का उनके ऊपर बैन लगा रखा है, दे कैन नॉट एक्सेप्ट द फॉरेन कंट्रीब्यूशन, दैट्स अ एंटायर पर्पस ऑफ। अच्छा देखिए इस तरह के ट्रांजेक्शन में फेमा भी लगता हुआ नहीं, बाहर से चीज आ रही है कहां पे इंडिया। अच्छा इज इट प्रोहिबिटिंग इन एवरी केस ओनली सर्टेन पीपल हु आर इन द इन्फ्लुएंशियल पोजीशन, सबको मना करा फॉरेन कंट्रीब्यूशन लेने के लिए या ओनली फॉर सर्टेन पीपल हु मे मिसयूज द पोजीशन? आम आदमियों की दिक्कत है, आम आदमी पार्टी नहीं, वो पॉलिटिकल पार्टी होगी, आम आदमी जब आप हम अगर ले तो हमें क्या, तो ये देखिए मैंने कहा एक इंडियन अगर यहां से ये सब चीज ले रहा है तो ये फॉरेन कंट्रीब्यूशन है, बट दिस लॉ डज नॉट प्रोहिबिट द फॉरेन कंट्रीब्यूशन एवरी केस ओनली सर्टेन केसेस विच आर द पीपल हु आर इन द इन्फ्लुएंशियल पोजीशन, लेकिन इसके अलावा अलग से ही प्रोविजन है, अगर गवर्नमेंट को डाउट हो जाए किसी के ऊपर जो इन सेक्शंस में कवर नहीं हो, इन्फ्लुएंशियल पर्सन कवर नहीं हो रहा और वो अगर कुछ मिसयूज हो रहा है, तो ऐसा भी तो सकता है भाई जो चीज हमें नजर आई ये इन्फ्लुएंशियल लोग, बट ऐसा भी कई वो होता है जो इन्फ्लुएंशियल नहीं है बट वो भी गड़बड़ कर रहे हैं, उसके लिए प्रोविजन लॉ में है कि साहब उनके अगेंस्ट एक्शन हो सकता है, बट एक्चुअली जो आइडेंटिफाइड कि ये तो गलत कर ही सकते, देयर इज लॉट ऑफ पॉसिबिलिटी, उनको तो मना ही कर रखा है, दे कैन नॉट एक्सेप्ट द फॉरेन कंट्रीब्यूशन, दैट इज द एंटायर। डोंट यू थिंक इस तरह के ट्रांजेक्शन में फेम भी लगता होगा? अगर कोई ले रहा है जिनको लेना अलाउड है जनरली, ठीक है, क्या वहां पे खाली एफसीआर लगता होगा, फेमा भी लगता होगा? फेमा बिकॉज इंटरनेशनल ट्रांजेक्शन, तो ये भी अल्टीमेट में ना फॉरेन एक्सचेंज जहां आ गया वहां पे ये सब चीज आपको बात होगी। अभी आई होप दिस इज क्लियर एवरीवन। नाउ कमिंग टू द नेक्स्ट टॉपिक अंडर द सेम पार्ट वन, दैट इज द फॉरेन ट्रेड पॉलिसी।
इन शॉर्ट वी कॉल द एफटीपी, फॉरेन ट्रेड पॉलिसी, एफटीपी। सी फॉरेन ट्रेड पॉलिसी जो मैंने बताया, दिस पॉलिसी मेड एवरी आफ्टर एवरी फाइव इयर्स, और अभी फिलहाल ये चल रही है। इस पॉलिसी का फोकस क्या है और ऑब्जेक्टिव क्या है मैं बता दूं आपको। बेसिकली टू एनहांस द एक्सपोर्ट, टू एनहांस द एक्सपोर्ट गुड्स का, सर्विसेज का ज्यादा से ज्यादा एक्सपोर्ट हो। That is the focus, objective of this particular law called foreign topic called foreign trade policy 2015 to 2020. This policy का objective यही है। मैं आपको reason समझाया था क्यों, why this policy is aiming at this, क्यों है? अच्छा, जो इंडिया में जो लोग goods बना रहे, manufacturers हैं या जो different service providers हैं, if they are confining their business only to Indian territories, कैसे थे एक स्टेज पे स्टैग्नेशन आ जाएगा। भाई इंडिया में जितना लोग बाय कर सकते उतना ही करेंगे, उसके बियॉन्ड क्या करेंगे? तो अगर हम चाहते हैं कि टोटल वर्ल्ड में जितना बिजनेस होता हो, टोटल अक्रॉस द एंटायर वर्ल्ड इंक्लूडिंग इंडिया, वहां हमारी प्रेजेंस बढ़ती जाए या हमारा रोल बढ़ता जाए, तो उसके लिए डू वी नीड टू कन्फाइन ourselves only to the Indian market, or we should explore the foreign market also? आपको अगर पूरे वर्ल्ड में जितना व्यापार जितना बिजनेस होता है उसमें अपनी हिस्सेदारी को बढ़ाना है, we want to improve our share in the total global trade, तो उसके लिए don't you think we need to explore the foreign market also? And we are not supposed to confine only to the local market, only to the domestic market, and हमें बाहर, और बाहर का मतलब export। अरे इससे बहुत सारे फायदे होंगे। अच्छा, जब इंडियन गुड्स, मोर एंड मोर गुड्स एंड सर्विसेज आर बीइंग एक्सपोर्टेड, तो टोटल ग्लोबल ट्रेड के अंदर क्या इंडिया की हिस्सेदारी बढ़ेगी? एक। अच्छा, इससे क्या ब्रांड भी बनता है? अच्छा, वर्ल्ड में बहुत सारे कंट्री में ऐसा हो कि सब इंडियन गुड्स एंड इंडियन सर्विसेज आर बीइंग अप्रिशिएटेड बिकॉज ऑफ द क्वालिटी एंड अदर थिंग्स, तो धीरे बोले साहब ये मेड, अगर ऐसा है तो धीरे क्या हुआ, मेड इन इंडिया किसी गुड्स के ऊपर लिखा हुआ, इसका मतलब पीपल विल अप्रिशिएट इट्स अ क्वालिटी गुड्स, इट्स अ क्वालिटी गुड्स, तो इससे ब्रांडिंग भी बढ़ेगी। नॉट ओनली विल बिकम द इंपॉर्टेंट प्लेयर इन द टोटल ग्लोबल ट्रेड, बट इससे ब्रांडिंग भी बढ़ेगी आपको इंडिया की, ओवरऑल ब्रांड। अच्छा, उससे बहुत सारे फायदे होंगे। अच्छा, इंडियन जब बाहर जाके सेटल होना चाहे, कोई इंडियन कभी इंडिया के बाहर कोई बिजनेस करना चाहे, बाहर अपनी कोई सब्सिडरी सेटअप करना चाहे, क्या आसान होगा? बिकॉज आपको पहचानते हैं, लोग समझते हैं सब दे आर ऑल्सो मैन्युफैक्चरिंग द क्वालिटी गुड्स, तो इसके मल्टीपल इंपैक्ट्स हैं। एंड दैट्स व्हाई इस पूरी पॉलिसी का ऑब्जेक्टिव बेसिकली किसी तरह एक्सपोर्ट को बढ़ाया जाए। मोर एक्सपोर्ट मींस बेसिकली अल्टीमेटली वी आर पोजिशन एट अ बेटर, एंड वी विल पोजिशन एट अ बेटर, यू कैन से इन द टोटल ग्लोबल ट्रेड। तो एक ब्रांडिंग भी बेटर होती है, कंट्री को एक रिस्पेक्ट भी मिलती है अक्रॉस द वर्ल्ड, अक्रॉस द वर्ल्ड की सब इस कंट्री गुड्स या सर्विसेज और ऑल दैट, ठीक है, दैट्स अ एंटायर आइडिया। अब सवाल उठता है कि सर एक्सपोर्ट को कैसे इनहेंस किया जाए। इस पॉलिसी के अंदर ना बहुत सारी स्कीम्स हैं, वो सब अलग अलग स्कीम्स हम डिस्कस करेंगे, और अलग अलग स्कीम अलग अलग तरह काम करती है, लेकिन सबका एंड रिजल्ट पता क्या है? वो स्कीम एक या दूसरे तरीके से एक्सपोर्ट को इनहेंस करने के लिए हेल्प कर रही है। अच्छा, उस स्कीम्स के अंदर बहुत सारे इंसेंटिव दिए गए हैं कि साहब ऐसा करेंगे तो गवर्नमेंट आपको बहुत सारे बेनिफिट देगी। अच्छा, आइडिया ही बेसिकली कैसे एक्सपोर्ट बढ़े। अच्छा, एक्सपोर्ट बढ़ेगा तो इंडिया की टोटल ग्लोबल ट्रेड में हिस्सेदारी बढ़ेगी, will get a better respect, will command a better position in the total global trade, something like that. So overall objective jo schemes ke alag alag naam hai, ek scheme nahi kai sari schemes hai, but ultimately sari scheme ka end result kya hai, kisi tarike se kya badhe export mein. Ek chhota sa example deta hu aapko. Acha, kai baar aisa dekha gaya hai India mein kai aise goods hai jinki dusre country mein demand ho sakti hai, lekin shayad wahan pe waise goods banane wale inhone international market explore nahi kiya. जो जब नए गुड्स होंगे जो अभी बाहर एक्सपोर्ट नहीं हो रहे, एकदम इनिशियली तो आपको नहीं लगता कि एकदम बिजनेस एकदम एग्जैक्ट इन द वेरी बिगनिंग बिजनेस अचानक आपको बहुत अच्छा रिस्पॉन्स मिल जाएगा, इट विल टेक टाइम, हर बिजनेस मतलब जेस्टेशन पीरियड होता है। तो गवर्नमेंट ने बोल दी ऐसी स्कीम्स हैं कि जो इस तरह के प्रोडक्ट आपको अगर अभी तक एक्सपोर्ट नहीं हो रहे, अगर आप एक्सपोर्ट करते हैं
इनिशियली आपको मार्केटिंग का जो खर्चा है, आपको आपको एडवर्टीजमेंट मार्केटिंग उस समय बहुत सारा खर्चा हम बियर करने तैयार है. व्हाट इज दैट? अच्छा, गवर्नमेंट ऐसा करके स्कीम के अंदर कि आपको बेनिफिट दे रहे कि सारे खर्चे हम बियर कर लेंगे, तो अल्टीमेटली गवर्नमेंट इनकरेजिंग द पीपल टू एक्सपोर्ट द न्यू काइंड ऑफ प्रोडक्ट. अच्छा, न्यू काइंड ऑफ प्रोडक्ट आप एक्सपोर्ट करेंगे तो क्या एक्सपोर्ट टोटल एक्सपोर्ट क्या बढ़ेगा, एंड अल्टीमेटली क्या होगा, हमारी पोजिशन टोटल ग्लोबल ट्रेड में क्या होगी, इंप्रूव होगी. दैट्स द एंटायर आइडिया. ऐसे जिन कंट्री में जैसे कई गुड्स एक्सपोर्ट हो रहे हैं, बट एक्सपोर्ट्स आर बीइंग मेड ओनली टू सेलेक्टेड कंट्रीज, नॉट टू द अदर कंट्रीज. और भी बहुत सारे कंट्रीज जहां पे एक्सपोर्ट किया है, गवर्नमेंट बोलती है आप नए कंट्री में एंटर कीजिए जहां पे अभी तक एक्सपोर्ट नहीं कर रहे हैं. यू आर ऑलरेडी डूइंग एक्सपोर्ट, यू आर ऑलरेडी एक्सपोर्टर, बट यू आर एक्सपोर्टिंग ओनली टू लिमिटेड फ्यू कंट्रीज, व्हाई नॉट एक्सपोर्ट टू द अदर कंट्रीज ऑल्सो. अच्छा, वहां पे फिर मार्केट बनाने में टाइम लगेगा, तो बहुत सारे खर्चे गवर्नमेंट बियर कर रही है. अगेन, व्हाट इज द ऑब्जेक्टिव बिहाइंड दैट स्कीम? एक तो नए प्रोडक्ट, न्यू टेरिटरीज आइडिया. अच्छा, जितने वैरायटी बढ़ेगी एक्सपोर्ट आइटम की, क्या हुआ, एक्सपोर्ट लेवल बढ़ेगा. जितने नए टेरिटरी में एंटर करेंगे, एक्सपोर्ट लेवल बढ़ेगा. जैसे बहुत सारी चीजें हैं, मतलब एक नहीं, बहुत तरह की स्कीम्स हैं, और सारे स्कीम का अल्टीमेट ऑब्जेक्टिव क्या है, बेसिकली एनहांस द एक्सपोर्ट लेवल. एंड वाई? सो दैट वी बिकम अ वेरी सिग्निफिकेंट प्लेयर इन द टोटल ग्लोबल. अच्छा, तो ये हैज चाइना बिकम अ वेरी सिग्निफिकेंट प्लेयर इन द टोटल ग्लोबल ट्रेड? हर चीज, हर प्रोडक्ट, मतलब उस दिन देख के आप भी जानते होंगे, एप्पल तक का फोन आपको चाइना ही बन रहा है. यूएस कंपनी है, ठीक है, इंडिया के कितने प्रोडक्ट खाली इंडिया में ठप्पा लगता बन के चाइना से आ रहा है. कितनी सारी चीजें हैं, एक्चुअली वो इंडियन कंपनी है, लेकिन एक्चुअली मैन्युफैक्चरिंग कहां हो रही है, चाइना में हो रही है. तो चाइना ने कहीं ना इसको बहुत एग्रेसिवली आपको, तो वी आल्सो ट्राइंग टू डू दैट, वी आल्सो ट्राइंग टू डू दैट. और भी बहुत चीज, जैसे एक स्कीम है. अच्छा, नॉर्मल कोर्स में एक इंडियन कंपनी बाहर से कोई मशीन इंपोर्ट करती है, क्या कस्टम ड्यूटी लगी? इंपोर्ट करें तो इंपोर्ट ड्यूटी, वो कस्टम ड्यूटी की बात. इसके अंदर स्कीम है कि आप अगर मान लें मशीन बाहर से इंपोर्ट कर रहे हैं, और मशीन से गुड्स बना के गुड्स को एक्सपोर्ट करोगे आप, तो हम इंपोर्ट ड्यूटी माफ कर देंगे. अच्छा, उस इंपोर्ट ड्यूटी को माफ करवाने के लिए क्या बहुत सारे लोग ऐसे होते होंगे सब मशीन पर, क्योंकि अदला भाई इंपोर्ट ड्यूटी लगेगी, आप इंपोर्ट ड्यूटी नहीं देना चाहते, तो आप क्या करते हैं, गुड्स बना के आर यू ट्राइंग टू एक्सपोर्ट. अल्टीमेटली इंपैक्ट कहां पे आएगा, एक्सपोर्ट लेवल विल, उस बेनिफिट को लेने के लिए कि मुझे इंपोर्ट ड्यूटी मेरी माफ हो जाए, उसके लिए क्या, दे विल ट्राई टू डू द एक्सपोर्ट. अल्टीमेटली क्या हो रहा है, क्या बढ़ रहा है, एक्सपोर्ट बढ़ रहा है. तो मैंने एक नहीं, इसमें कई तरह की स्कीम्स है, न्यू काइंड ऑफ प्रोडक्ट, न्यू कंट्रीज, ठीक है, इन डूइंग द इंपोर्ट ऑफ सम कैपिटल गुड्स लाइक मशीन्स एंड ऑल दैट, एंड मैन्युफैक्चरिंग एंड देन एक्सपोर्टिंग, अगेन इंपोर्ट ड्यूटी वेव ऑफ. ये सारी स्कीम्स का अल्टीमेट ऑब्जेक्टिव क्या है, बेसिकली इन वन वे और अदर इनहांस द एक्सपोर्ट लेवल, सो दैट वी बिकम अ मोर एंड मोर सिग्निफिकेंट प्लेयर इन द टोटल ग्लोबल ट्रेड. दैट्स द एंटायर आइडिया, इज अ ओवरऑल जो ग्लोबल ट्रेड है उसके अंदर हमारी पोजिशन स्ट्रांग होती जाए, और उससे गुडविल भी बनती है. ऑब्वियसली आपको लोग पहचानते हैं, इंडियन गुड्स, मोर इंडियन गुड्स आर बीइंग यूज्ड अक्रॉस द वर्ल्ड, इंडियंस को भी रिस्पेक्ट मिलती है, इंडियन कंपनीज को, इंडियन एंटिटी, इंडियन गवर्नमेंट, एवरीवन, एंटायर कंट्री गेट्स अ मोर रिस्पेक्ट. तो ब्रांडिंग होती है, ब्रांड इंडिया भी बनता है आपका. दैट इज द एंटायर पर्पस ऑफ दिस. देखिए सब चीजें क्या होता है, मैं जरूर डिस्कस करता हूँ कि आप पॉलिसी, मैंने देखा लोगों ने, ये सब एग्जाम में कोई नहीं पूछता, एग्जाम में आएंगे पॉलिसी की स्कीम के बारे में बताओ स्कीम, बट लोगों, मैंने देखा, बट आप कोई भी टॉपिक पढ़ते हैं, पर ये तो मैडम पढ़ क्या रहे हैं, हम प्रैक्टिकल लाइफ में से क्या यूज करेंगे, वहीं तो दिक्कत आ जाती है. क्या होता है, सब पढ़ पढ़ा लिया सब कुछ, जो प्रैक्टिकल लाइफ में कुछ पता ही नहीं क्या इसका यूज है, एज ए रिजल्ट जीरो होता है, वो सब आगे आगे कुछ यूज ही नहीं कर पाते. लॉट ऑफ प्रोफेशंस आर फेलिंग इन देयर करियर्स, रीजन भी उन्होंने कभी सब्जेक्ट्स को उस तरह पढ़ा ही नहीं जैसे पढ़ना चाहिए. आजकल सारी मारामारी क्या हो रही है, किसी तरह रटा रूड़ा मार के एग्जाम पास कर ले, और लोग बड़े खुश हो रहे हैं कि उनको पता नहीं लाइफ में जाके आगे धक्के खाने पड़ते हैं. एनीवे, एक टॉपिक से और जगह, स्पेशल इकोनॉमिक जोन एक्ट 2005, SCZ Act. स्पेशल इकोनॉमिक जोन एक्ट 2005. एक्चुअली स्पेशल इकोनॉमिक जोन किसे कहते हैं? इंडिया में गवर्नमेंट ने कई सारे SCZ सेटअप करवाए, मतलब कई सारे एरियाज आइडेंटिफाइड एंड दे आर कॉल्ड SCZ, बेसिकली जियोग्राफिकली विद इन द कंट्री, बट दैट इज ट्रीटेड लाइक एज इफ इट नॉट अ पार्ट ऑफ द कंट्री, है कंट्री का पार्ट, लेकिन उसको ऐसे ट्रीट करते हैं जैसे कि कंट्री से बाहर, उसके सब लॉज अलग चलते हैं, उनका इंफ्रास्ट्रक्चर अलग होगा. जैसे नोएडा के अंदर एक SCZ सेटअप है, तो जितना एरिया SCZ है उसके आप रोड जाके देखना, वो रोड अलग नजर आएंगे,
अच्छा बाकी नोएडा में उसका पावर कट हो जाए लेकिन उसमें नहीं होगी, तो उसका सब कुछ वहां टैक्सेशन अलग तरह की चलता है, अरे सब कुछ अलग, मतलब वहां पे होता है कई बार वही चीज आप एससी जेड के बाहर गुड्स मैन्युफैक्चर कर रहे हैं और उसको बेच के पैसा जो कमा रहे हैं उसको इनकम टैक्स लग रहा है, जो प्रॉफिट कमा रहे हैं, लेकिन वहां पे कर रहे हैं तो वहां पे इनकम टैक्स से एग्जेम्पशन दे रखी है, ऐसे बहुत सारे बेनिफिट दे रखे हैं। आइडिया ये है इसके पीछे, व्हाट इज द ऑब्जेक्ट, उसको एससी जेड को गवर्न करने के लिए लॉ बना रखा है एससी। अगर आप देख रहे हैं ये भी कोई बहुत पुराना कंसेप्ट नहीं है, 2005 में एक्ट बना है। एक्चुअली आइडिया की पूरे कंट्री के अंदर कुछ स्पेशलाइज एरियाज हो जाए लाइक दिस लेट्स एससी जेड, और जिसको हम स्पेशल बेनिफिट देके वहां पे बिजनेस करने में लोगों को हेल्प करेंगे, साहब यू कैन डू द बिजनेस इन वेरी गुड वे, दैट्स द एंटायर आइडिया, इंफ्रास्ट्रक्चर बेस्ट है, टैक्स में बेनिफिट है, ये बेनिफिट, सो दैट मोर एंड मोर बिजनेस एम्प्लॉयमेंट जनरेट होती है, जीडीपी सब पे इम्पैक्ट आता है, एंड दैट्स आइडिया। तो इस तरह के एरियाज को बोलते हैं स्पेशल इकोनॉमिक जोन, पूरे कंट्री के अंदर कई सारे एससी जेड आपको सेटअप हो रखे हैं, ठीक है, और उनको एक स्पेशल ट्रीटमेंट दिया जाता है हर तरीके से, इंफ्रास्ट्रक्चर वाइज, लॉज वाइज, टैक्सेशन वाइज, नंबर ऑफ बेनिफिट्स आर गिवन, so that more and business can flourish, that's the entire idea, and to regulate such kind of thing we have a law called special economic zone act 2005। acha ek agar ye scz hai special economic zone, to uske bahar ka jo area hai jo scz nahi hai usko bolte hai dta, domestic tariff area, dta domestic tariff area, डोमेस्टिक टैरिफ एरिया, स्पेशल इकोनॉमिक जोन, डोमेस्टिक टैरिफ एरिया, अच्छा कंट्री के अंदर मेजर पार्टी डीटी है, कुछ कुछ जगह क्या है एससी जेड सेटअप है। अच्छा मैंने बताया कि सब फॉर द है, अच्छा दोनों इंडिया का पार्ट है, कंट्री में कुछ कुछ एरिया आपके एससी जेड पॉकेट्स होते हैं छोटे छोटे आपके एरियाज आइडेंटिफाइड है गवर्नमेंट का, उस पूरा एकदम सेपरेट नजर आएगा वो, उसके अलावा बाकी सब क्या डीटी है। अच्छा मैंने लगा फॉर द है तो इंडिया के पार्ट, फॉर द पर्पस ऑफ लॉज कैसको हम फॉरेन टेरिटरी की तरह ट्रीट करते हैं, फॉर द पर्पस ऑफ लॉ वैसे इंडिया का पार्ट है, डीम टू बी फॉरेन टेरिटरी, मान लिया था एज ए फॉरेन टेरिटरी लॉस, क्योंकि सब कुछ अलग चल रहा है यहां पर। अच्छा कोई गुड्स अगर डीटीए से एससी जेड में जाएंगे, समवन इज सेलिंग द गुड्स फ्रॉम डीटीए टू द एससी जेड, इसको बोलते हैं डीम्ड एक्सपोर्ट। और एक्चुअल एक्सपोर्ट क्या होता है, जब इंडिया से बाहर जाते हैं, ये एक्चुअली इंडिया के अंदर ही है, डीमिंग फिक्शन मान लिया जाएगा एक्सपोर्ट ही हो रहा है। तो कई बार क्या होता है जब ये चीज होती है, एक्सपोर्ट के जो बेनिफिट होते हैं वह यहां भी मिलते हैं, डीम टू बी एक्सपोर्ट। उल्टा अगर एससी जेड से डीटीए में आएंगे तो क्या होगा, डीम्ड इम्पोर्ट, जैसे कि हम कोई दूसरे कंट्री से, बार में बोले ये है इंडिया का पार्ट है बट ट्रीटेड लाइक अ फॉरेन ट्रेड। अच्छा तो इनकम टैक्स रेट पढ़ते हो, वो पूरे कंट्री में लगता है, पूरे कंट्री में तो ये भी आ रहा है, लेकिन यहाँ पे कई चीजें हम डिफरेंट तरीके से लगाते हैं, वैसे नहीं लगाते जो नॉर्मली लगता है, तो उसके लिए मुझे अलग मानना पड़ेगा इसको, इसलिए डीम टू बी अ फॉरेन टेरिटरी। तो यहाँ अगर गुड्स जा रहे हैं फ्रॉम डीटी डीम्ड एक्सपोर्ट, अब वहां से बाहर अंदर डीम्ड इम्पोर्ट, बट डिटेल में बाकी जब टॉपिक पढ़ेंगे तो बताएंगे आप। Deemed export, deemed import. So broadly, this is the what we call introduction of the chapters which are in part one, foreign exchange management and NBFC. तो मैंने बताया non-banking और RBI Act मैंने बताया, क्यों RBI being a regulator, तो इस तो broadly मैंने जो भी major topics हैं उसके बारे में सब briefly बता दिया। जो part two of this paper है is also part of economic laws, दादा economic laws इन दोनों part one part two दोनों, and इसका नाम है competition law, competition law part two, this is of 25 marks, इसके अंदर एक ही एक्ट 25 नंबर में कंपटीशन एक्ट,
कॉम्पिटिशन एक्ट 2002, ओनली वन टॉपिक. वैसे देखा जाए उधर भी पार्ट वन के अंदर बताया फॉरेन एक्सचेंज मैनेजमेंट एक्ट, मैंने बताया वो भी 25 नंबर के आसपास का ही होगा. कॉम्पिटिशन एक्ट 2002, इससे पहले एक लॉ हुआ करता था एमआरटीपी एक्ट, मोनोपोलीज एंड रेस्ट्रिक्टिव ट्रेड प्रैक्टिस एक्ट 1969, ये अब खत्म हो गया. इसकी जगह किसने ले लिया? कॉम्पिटिशन एक्ट. तो आप देख रहे हैं रिसेंट एक्ट है, लेकिन वी हैड द लॉ रिलेटिंग टू सेम आइडिया, कॉम्पिटिशन लॉ वी हैड. तो उससे पहले कॉम्पिटिशन से रिलेटेड लॉ था वो कौन सा? एमआरटीपी एक्ट था 1969, दैट वॉज अबॉलिश. उसकी कौन सा है? कॉम्पिटिशन एक्ट 2002. आप जानते हैं 1991 इंडिया अडॉप्टेड अ पॉलिसी ऑफ लिबरलाइजेशन, तो 91 के बाद पुराने सारी पॉलिसी लॉज सब आपको रिडंडेंट हो गए. दैट्स व्हाट वाज थॉट दैट टू हैव अ न्यू लॉज, न्यू पॉलिसी, तो सब जगह इंपैक्ट है. इनफैक्ट कंपनी एक्ट भी नया ऐसे लिया है, जीएसटी, ये फेमा, आप सब देखें सेबी एक्ट 1992. अच्छा सेबी एक्ट 1992, सेबी खुद 92 में एग्जिस्टेंस में आया, तो सेबी से पहले कुछ और था. अब सब 91 के बाद आप देख रहे हैं चेंज, क्योंकि 91 वी हैव adopted a very major policy of liberalization, that's why uska sab jagah impact hai. Acha ek cheez bata, competition is good for the economy or bad for the economy? Competition is good or bad? Itna jante honge yaar, competition always good, monopoly is always bad. Acha monopoly mein kya hamesha jiski monopoly hai ke exploit karta hai, anaap sanaap rate rakh dega, ye rakh dega. ये लॉ बेसिकली कंपटीशन को प्रमोट करता है, और जो एंटी कॉम्पिटिटिव ट्रेड प्रैक्टिस में जो इंडल्स होते हैं, कोई अगर समवन इज ट्राइंग टू एंटर इनटू एंटी कॉम्पिटिटिव ट्रेड प्रैक्टिस, तो उसके ऊपर ये प्रोहिबिशन लगाता है कि आप एंटी कॉम्पिटिटिव कॉम्पिटिशन को हमें प्रमोट करना, एंटी कॉम्पिटिटिव डायल्यूटिंग द कॉम्पिटिशन, अगर समवन इज ट्राइंग टू डू दैट उसको प्रोहिबिट करता है कि साहब ये अलाउड नहीं. मैं एक छोटा सा एग्जाम्पल देता हूँ. अच्छा नॉर्मली एक बिजनेस में बहुत सारी कंपनीज हैं जो सिमिलर काइंड ऑफ बिजनेस कर रही है. वो कंपनी अपने प्रोडक्ट का रेट बढ़ाते समय हमेशा सोचते हैं कि अगर हमने रेट बढ़ा दिया और राइवल कंपटीशन में जो और कंपनी राइवल कंपनी ने रेट नहीं बढ़ाया तो हमारे प्रोडक्ट की सेल कम हो सकती है, रीजन बीइंग लोग महंगा नहीं खरीदेंगे, इस कारण से रेट पे कंट्रोल रहते हैं. एक बार क्या हुआ था, बहुत सारी सीमेंट कंपनीज ने एक टर्म बोलते कार्टेल ग्रुप बना लिया, एक इनफॉर्मल अंडरस्टैंडिंग बिठा लिया आपस में, कार्टेल ग्रुप, मैं बताऊंगा डिटेल में सब जो चैप्टर पढ़ाऊंगा आपको. और जितने मेजर हिंदुस्तान की जितनी मेजर कंपनी सीमेंट कंपनी सब इकट्ठी हो गई और बोलते जब रेट बढ़ाए सब इकट्ठे रेट बढ़ाए. अच्छा वो डर खत्म हो गया, क्योंकि नॉर्मली क्या होता है वेन यू फॉर्म अ कार्टेल ग्रुप बना लिया, एक कॉमन अंडरस्टैंडिंग है, तो भाई नॉर्मली क्या होता है अपना रेट बढ़ाने में डर होता है, दूसरे नहीं बढ़ाया तो मेरा प्रोडक्ट नहीं बिकेगा. लेकिन चक्कर आपने ग्रुप बना के ऐसा कर रहे हैं, अच्छा कॉम्पिटिशन को प्रमोट कर रहा है, डायल्यूट कर रहा है, डायल्यूट कर रहा है. एक्चुअली इस एक्ट के अंदर जो रेगुलेटरी बॉडी मेन जो बॉडी है इस एक्ट के, उसका नाम है कॉम्पिटिशन कमीशन ऑफ इंडिया. कॉम्पिटिशन कमीशन ऑफ इंडिया, इन शॉर्ट वी कॉल इट सीसीआई, कॉम्पिटिशन कमीशन ऑफ इंडिया सीसीआई. इसके पास एक कंप्लेंट आई, इसने इन्वेस्टिगेट किया, इन्वेस्टिगेशन का पता लगा साहब इन्होंने ऐसा किया था, मिल के इन सब ने प्लानिंग की थी, और उन्होंने उस चक्कर में पता क्या था, 6-8 महीने के अंदर सीमेंट के जो ओरिजिनल रेट थे 60-65% रेट बढ़ गए सभी कंपनी के. कारण क्या, उनको कोई परेशानी तो थी नहीं, कारण क्या, दीजिए कॉमन अंडरस्टैंडिंग, बट इट वाज प्रमोटिंग द कंपटीशन अगेंस्ट द कंपटीशन अगेंस्ट द कंपटीशन. तो सीसीआई ने इसको इन्वेस्टिगेट किया और इन सारी सीमेंट कंपनी जो कार्टल का पार्ट थी इन सबको पेनल्टी लगा दी, बिकॉज यू आर इंडल्जिंग इन टू एंटी कॉम्पिटिटिव ट्रेड प्रैक्टिस विच इज नॉट अलाउड अकॉर्डिंग टू दिस एक्ट, प्रोहिबिट करता है एक्ट. एंड यू विल सरप्राइज टू नो सीसीआई बहुत पावरफुल अथॉरिटी, सीसीआई कॉम्पिटिशन कमीशन ऑफ इंडिया, सीसीआई ने सारी सीमेंट कंपनी जिसका पार्ट थी जिन्होंने मिलकर ये अंडरस्टैंडिंग बिठा रखी थी 6,000 करोड़ रुपए की पेनल्टी लगा दी थी, पेनल्टी ऑफ 6,000 करोड़ आपस में आप शेयर करके बांट, लेकिन आपको ये जमा कराना है बिकॉज यू आर इंडल्जिंग इन टू एंटी कॉम्पिटिशन. ये तो बड़ा होता है कि एक्चुअली क्या होता है, धीरे धीरे आप समझोगे सब कॉम्पिटिशन भी क्यों जरूरी है. कई लोग क्या करते हैं कॉम्पिटिशन को कंट्रोल करने की कोशिश करते हैं. देखिए जैसे आप लोगों ने सुना होगा या कई बार हम सुनते हैं, कई छोटे छोटे शहरों में होता है 12th का बच्चा है कॉमर्स ले रखा है, अच्छा उसने 12th में नॉर्मली लोग डिसाइड करते हैं आगे मैं क्या करूँगा, अगर उसने डिसाइड किया मैं सीएस करूँगा
ट्वेल्थ के टीचर ट्वेल्थ के अंदर ही उससे सीएस फाउंडेशन की फीस रखवा लेते हैं, जिससे कि बाहर में बताया था और चीज एक्सप्लोर करेगा, एक्सप्लोर ही नहीं कर देते। व्हाट इज दैट? इट्स आल्सो एंटी कॉम्पिटिटिव। अच्छा, आप में अगर है काबिलियत तो आप बच्चों को बांध क्यों रहे हैं? इफ यू रियली कैपेबिलिटी, वो सब पीछे रीजन ही होते हैं। उसको इनसिक्योरिटी है कि भैया एक बार ट्वेल्थ करने के बाद चार जगह देखेगा जो सीएस में पढ़ा रहे हैं, पता नहीं मेरे पास आएगा नहीं, पहले ही फीस रखवा ली है। तो ये सब एक्चुअली क्या कहीं ना कहीं इनसिक्योर। तो अगर ढंग से समझोगे ना तो आप लगेगा भाई एक्चुअली ये फेयर नहीं है, इट्स ऑल इन द रॉन्ग प्रैक्टिस, ऑल रॉन्ग प्रैक्टिस। अल्टीमेटली फंसा लिया, पढ़ाना आता नहीं है, बच्चे को फंसा के रखे हुए, तो बच्चे खराब होते रहते। पूरी जनरेशन की जनरेशन हिंदुस्तान में खराब क्यों? उसके पीछे बहुत सारे रीजन हैं। कुछ लोग का अप्रोच, कुछ लोग गाइड करने वाले, उनका अपना पर्सनल वेस्टेड इंटरेस्ट होता है, वो अपने चक्कर में लगे, उनको मतलब नहीं बच्चे क्या फायदा, उसको मतलब मेरा क्या फायदा है, वो बच्चे को मिसगाइड करते रहते हैं वो। तो ये सब देखा, ये भी तो क्या फेयर, इट्स ऑल अनफेयर प्रैक्टिस। एनीवे, बाकी बहुत डिटेल में बात करेंगे हम। देखें पूरा 25 मार्क्स ऑन वन टॉपिक, बट इस वेरी डिटेल में पढ़ना है, कॉम्पिटिशन है। तो देखा जाएगा पार्ट वन और पार्ट टू को मिला के देखेंगे, तो एक तरफ वहां फेमा और यहाँ पे क्या है कॉम्पिटिशन है। नाउ कमिंग टू पार्ट थ्री ऑफ दिस पेपर, पार्ट थ्री ऑफ दिस पेपर दैट इज द बिजनेस एंड कॉमर्शियल लॉस ये मैंने बताया 35 मार्क्स का है। एंड हियर योर 12 लॉज, तो बता दें यहां पे इसलिए एक्सपर्ट लेवल नॉलेज इज नॉट रिक्वायर्ड, ओनली वर्किंग लेवल नॉलेज। इसको भी दो हिस्सों में डिवाइड करते हैं, बिजनेस लॉज अलग है और कॉमर्शियल लॉज अलग है। तो बिजनेस लॉज के अंदर वी हैव 5 लॉज, वन इज दैट इज इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट, ये रेपुटेशन ऑफ फाउंडेशन का देखा जाए, सेल ऑफ गुड्स एक्ट उस सब है, लेकिन मेन मेन प्रोविजन सारा कुछ नहीं है इन टॉपिक से, मेन मेन प्रोविजन है। नंबर 3 पार्टनरशिप एक्ट, नंबर 4 निगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट्स एक्ट, ये सब आपने फाउंडेशन में पढ़े हैं, बट इज द इंटायर लॉज दिस, ये इसके सारे कंटेंट फाउंडेशन में, क्योंकि मेजर पार्ट ऑफ द पेपर ही था, यहां से उनके मेन मेन प्रोविजन है। एंड इसके अलावा बिजनेस लॉ में एक चीज और है, दैट इज स्पेसिफिक रिलीफ एक्ट। स्पेसिफिक रिलीफ एक्ट 1963, इंडियन कॉन्ट्रैक्ट में कंसेप्ट पढ़ा हुआ हमने, ब्रीच ऑफ कॉन्ट्रैक्ट जब होता है, रेमेडीज फॉर ब्रीच ऑफ कॉन्ट्रैक्ट। उसमें रेमेडी में एक होता है सूट फॉर स्पेसिफिक परफॉर्मेंस ऑफ कॉन्ट्रैक्ट, कुछ याद रहा है? यू कैन फाइल ए सूट फॉर कंपनसेशन, यू कैन फाइल ए सूट फॉर स्पेसिफिक परफॉर्मेंस। स्पेसिफिक परफॉर्मेंस का मतलब क्या होता है? सामने वाले ने जो कॉन्ट्रैक्ट में प्रॉमिस किया उसे वही करवाना, ब्रीच का मतलब वो नहीं कर रहा है, ही इज डिनाइंग रिफ्यूजिंग। आप कोर्ट में जाके उससे वही करवा रहे हैं जो उसने प्रॉमिस, स्पेसिफिकली परफॉर्म यूर प्रॉमिस, मैं बदले में कंपनसेशन नहीं लूंगा, दैट इज स्पेसिफिक परफॉर्मेंस। अच्छा, वो रिलीफ है फर्स्ट पार्टी को, रेमेडी है, ऐसी चीज इस लॉ से गवर्न होती है, उसके अलग से लॉ है। देखा जाए स्पेसिफिक रिलीफ एक्ट 1963 अल्टीमेटली मे बी स्पेसिफिक परफॉर्म कॉन्ट्रैक्ट कंसेप्ट आएगा, मैं डिटेल में बताऊंगा इसके बारे में आपको, ठीक है? जैसे ए और बी के बीच में कॉन्ट्रैक्ट हुआ, A has agreed to buy a car, B has agreed to sell the car at a price of rupees, let's say 5 lakhs. B seller है, A buyer है. B ने मना कर दिया बाद में, क्या breach of contract है? Contract होने के बाद मना कर दिया, breach of contract. अच्छा, A अगर कोर्ट में जाके B के अगेंस्ट compensation मांगे, relief remedy वो भी है, बट वो क्या है? Compensatory relief है. लेकिन A कोर्ट में जाए, B के अगेंस्ट request करे कोर्ट को कि साहब B should be ordered to sell the car. And I will not accept the compensation and he has to sell the car, nothing less than that. And court so orders. So B kya?
is providing the compensation to A or giving or doing the specific performance contract. Specifically, wahi perform kar raha hai jo usne agree kiya tha. Acha, jab court ke order se B car sell karega A ko, kya A ko relief mil rahi? And this kind of relief is called specific relief. Specifically getting what you are entitled for. Aisi cheeze govern hoti hai by a special law called Specific Relief Act 1963. Now coming to commercial laws. We have 7 commercial law part of this. Now there are total 12 laws. This is working level knowledge. Bahut detail mein nahi hai. Firstly, that is the Consumer Protection Act. Number 2, Essential Commodities Act. Number 3, Legal Metrology Act. Number 4, Consumer Protection Act, Essential Commodity Legal Metal. Number 4, Transfer of Property Act. Number 5, that is the Real Estate Regulation and Development Act. सुना आजकल एक नया लॉ है रेरा, सुना होगा रियल स्टेट रिलेट, यही है, इसको शॉर्ट में 2016 में आया, रियल स्टेट रेगुलेशन डेवलपमेंट एक्ट रेरा, द वेरी रिसेंट लॉ. नंबर 6, प्रिवेंशन ऑफ मनी लॉन्ड्रिंग एक्ट. मनी लॉन्ड्रिंग होता था कन्वर्जन ऑफ ब्लैक मनी इनटू व्हाइट मनी. लोग उल्टे सीधे तरीके से पैसे कमाते हैं. सुना कॉन्ट्रैक्ट किलर्स होते हैं, किसी की भी बम्बैया भाषा में ना सुपारी लेकर मार देना, मर्डर कर देना, किडनैपिंग, रैंसम मांगते ना, फिरौती के पैसे मांगते हैं, सब इलीगल आर्म्स एंड एम्युनिशन की आप क्या ना स्मगलिंग करते हैं, ये सब गलत तरीके पैसे कमा रहे हैं, वो ब्लैक मनी है, उसको आप कन्वर्ट करते हैं इनटू व्हाइट, दैट इज कॉल्ड मनी लॉन्ड्रिंग. शुड बी अलाउड और नॉट अलाउड? नॉट अलाउड. उसके लिए लॉ कौन सा बना रखा? Prevention of Money Laundering Act. And one more is there, वो भी recent law है, बेनामी transactions Prohibition Act. बेनामी transaction का मतलब नाम से बताया बेनामी transaction, कर कोई और रहा है लेकिन अपने नाम में नहीं, किसी और के नाम में कर रहा है, और ये बात hidden है, disclose नहीं है, secret है, इसका तो कुछ ना कुछ रॉन्ग इंटेंशन है. आप अपना पैसा लगा रहे हैं किसी ट्रांजेक्शन में, नहीं किसी और के नाम में कर रहे हैं, क्यों कर रहे हैं आप उस बात को डिस्क्लोज भी नहीं कर रहे हैं. ऐसे ट्रांजेक्शन होते हैं बेनामी ट्रांजेक्शन, एंड ये इलीगल होते हैं, इनको प्रोहिबिट करने के लिए अभी रिसेंट लॉ, ये भी एक रिसेंट लॉ बना है, एंड बेनामी ट्रांजेक्शन प्रोहिबिशन इज द रिसेंट लॉ. इसमें देखा जाए ये दो 5 और 7 रिसेंट लॉज हैं, क्योंकि अभी आपका न्यू सिलेबस एंड ऑल दैट, ये सब इन्होंने ओल्ड सिलेबस में ये सब टॉपिक थे नहीं, आपकी 5 और 7, these were not a part of the old syllabus. So there are 7 laws as a part of commercial law. So overall part 3 is business and commercial laws. So business law again the 5 topic aa gaye, jisme 4 to repetition dekha jata foundation ka, not the entire the contents, but some major contents are there. And this 7 laws which are new for you, usme ek specifically fact aapke liye naya hai. To dekha jata 7 aur ek wahan 8 naye jo hain. 4 तो आपने ऑलरेडी पढ़े हुए, ठीक है, बट उसके मेन मेन प्रोविजन सिलेबस में, बट स्टिल 12 लॉज इन 35 मार्क्स, आप सोचते इससे कवरेज करना बड़ा मुश्किल होगा, एंड इसलिए इंस्टीट्यूट ने वर्किंग लेवल नॉलेज बहुत डिटेल में रखा. तो देखा जाए फोकस एरिया अगर देखें, वहां पे फेमा पार्ट 1 में, पार्ट 2 तो है ही एक ही टॉपिक कॉम्पिटिशन एक्ट, और यहाँ पे आप कह सकते हैं कॉमर्शियल लॉ ज्यादा आपका, बिजनेस लॉ में काफी रिपीटेशन है आपको देखा जाए फाउंडेशन से, एंड कॉमर्शियल लॉ, दैट इज स्ट्रक्चर ऑफ द पेपर. तो मैंने तीनों पोर्शन बता दिए, टॉपिक्स बता दिए, और रफली
चैप्टर वाइज देखें तो 12 चैप्टर वहां पे, लेकिन 12 मैंने बताया वो फेमस रिलेटेड कई सारे चैप्टर उन्होंने बना रखे हैं, तो वो आपके इंस्टीट्यूट ने सिलेबस के हिसाब से देखो तो 24 चैप्टर बना रखे हैं, तो 12 चैप्टर पार्ट वन और टू के, पार्ट वन में 11 बना रखे, लेकिन 11 में देखा जाए एक्ट 6 ही है जो मैंने लिखवाए थे, फेमस रिलेटेड कई सारे चैप्टर बना रखे उन्होंने, फेमा को डिवाइड किया हुआ कई सारे चैप्टर में, और 12 लॉ आपके किसके अंदर है, पार्ट 3 दैट इज बिजनेस एंड कमर्शियल लॉस। तो दिस इज अ ब्रीफ इंट्रो ऑफ दिस पेपर, कि क्या आपका पेपर है, इसमें क्या कवरेज एंड ऑल इट, ठीक है। फर्स्ट टू पार्ट एक्सपर्ट लेवल नॉलेज एंड लास्ट पार्ट दैट इज पार्ट 3 दैट इज द फर्स्ट टू पार्ट इज कलेक्टिवली द इकोनॉमिक लॉस, तो पेपर का ना इकोनॉमिक बिजनेस कमर्शियल लॉ, पार्ट 3 दैट इज 35 मार्क्स इन बिजनेस, इसे मैंने बिजनेस लॉ 5 टॉपिक बताया और कमर्शियल लॉ इज 7 टॉपिक, इज दैट ओके। सो दैट इज ऑल फॉर एज फॉर द इंट्रोडक्शन ऑफ दिस पेपर इज कंसर्न इकोनॉमिक बिजनेस कमर्शियल लॉस। So we wind up today's class, okay? If you have any doubt, you can ask the same.